क्या आप जानते हो छोटे बच्चे की इम्यूनिटी कमजोर हो तो वो हर मौसम में बीमार पड़ते हैं। बार बार सर्दी खांसी बुखार से बचने के लिए हर घर में ही बना सकते हो नेचुरल इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक। सिर्फ 3 चीजें चाहिए, हल्दी, तुलसी और शहद। 1 गिलास गुनगुना पानी लीजिए, उसमें 3 से 4 तुलसी के पत्ते उबालिए, थोड़ा सा हल्दी डालिए, ठंडा होने के बाद 1 चम्मच शहद मिला दीजिए। ये ड्रिंक रोज सुबह बच्चे को पिलाइए। इम्यूनिटी स्ट्रांग रहेगी, सर्दी खांसी पास नहीं आएगी और एनर्जी भी बनी रहेगी। कोई केमिकल नहीं, कोई नुकसान नहीं, सिर्फ देसी उपाय। ऐसे और आसान हेल्थ टिप्स के लिए फॉलो करें हेल्थ मंत्रा।